सत साहेब नमस्कार दोस्तों। ठंड का मौसम है, ठंडी हवा लगते ही आपको छींकें आने लग जाती हैं। तो इसके लिए मैं आपको बताऊंगा कलर थेरेपी। बहुत ही आसान कार्य है। स्काई ब्लू कलर का आपको लेना है स्केच पेन और बोथ हैंड बोथ रिंग फिंगर मिडल जॉइंट पर आपको लगा देना है स्काई ब्लू कलर इस तरीके से चारों तरफ रिंग फिंगर का मिडल जॉइंट और नोज के कोरस्पोंडेंस पर भी आपको कर देना है स्काई ब्लू कलर। इसको लगाइए और फीडबैक अवश्य दीजिएगा। सत साहिब।